वीडियो बनाओ तो वहाँ पूरा स्टॉप है इन्होंने टाउन नहीं आए थे टाउन दाखिल हुई है टाउन अच्छी है टाउन पहुँचे नहीं हम दूर तो नहीं हम अतन लंबी है हैं किस नाम का वीडियो अतन लंबी है मुझसे दूर हो अच्छा अच्छी कौन सा अच्छी है ऊपर डब्बा रोने होते हैं आज ना बोलना ये जॉब सेंटर चलो जॉब सेंटर निकाल ले वो जो आज ना बोलना उतने के दाव जितना नई नंबर नहीं लगना उतने नहीं कोई देखा कोई जॉब सेंटर वो नहीं अच्छा था जॉब सेंटर अच्छा देर बेनिफिट लेने जगह पहले कितना आने को डाले ओ ये जॉब सेंटर ऑनलाइन है क्या हमको किसी ने हो गया चार्ज है ऊपर की मैंने पता कि मैंने नहीं ऊपर देख आज रोज बर्फून हो सीखने वास्ते अभी वाला ऊपर कर रहे हैं चढ़ने हाँ बर्फून हो आई निकल ना आना स्वामी बहुत सर्दी बीमार है अभी बीमार है इधर चलो नहीं साढ़े लेके सीखे इतने हो बहुत किसे गलत सुनती याद है पहले बजे वहाँ से आते इतना फोटो किसी का फोटो थोड़े बड़े सुने आए इतना 3-35 मिनट लेने कनाडा एयरपोर्ट में स्लो करें अपने गुजरी एयरपोर्ट दे शूटिंग इसमें लैंड 35 मिनट सर कितने कराए इन्हें बस 6 के अच्छा बस की टैक्सी बस ये रखी टैक्सी 23 टैक्सी आ तो टैक्सी कौन सी बस की होगी और नहीं दो कौन टिकट एक हो जाए दुनिया दो पौना टिकट दो ऐसे हो कहते हो बोल लगा चल आसे को टिकट था ना बस टिकट आसे को था उतना हो पता है जुल्ला मेरे को पासपोर्ट नहीं आया मैं सीधे इस तरह रोड सारा कार करनी हाँ मैं रोड करनी तो जॉब सेंटर प्लस थोड़े को उतने भी था शूटिंगों में
ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਕੋਲ ਆਸਤਾ ਦੇ ਕੋਲ ਪੁਣੇ ਉੱਪਰ पता नहीं मैंने देखी तो ਹਾਂ हाँ तो क्या हमने ਚੱਲ